21 days interim bail. Arvind Kejriwal has spent his time campaigning hectically, giving several television interviews, spoke to India Today as well about the allegations against him, claiming he is a victim of vendetta politics of the BJP, etc. But now, whatever said, he has no option but to return to jail. With his interim bail plea order reserved for 5th of June, Arvind Kejriwal will surrender. Anytime now, we will be seeing visuals of him entering the Tihar jail. We're keeping our cameras and the spotlight tracking Kejriwal's entry into Tihar. In fact, he did appeal to the Supreme Court asking for an extension of his interim bail, citing health grounds, but the Supreme Court refused to hear it, directing him towards the lower court, and that lower court has given him time only on the June 5th. So now he has no choice but to adhere to the Supreme Court's initial orders that on the 2nd of June he will have to surrender. But now we see he's attempting at a show of strength in the national capital. We saw him at Rajghat with a bunch of his Aam Aadmi Party netas. And he also visited Hanuman Temple. We saw that. He's likely to be meeting with the Aam Aadmi Party cadre, the party headquarters, before returning to the Tihar barrack. While his 2024 campaign continued in full swing, Kejriwal has been launching repeated attacks at the BJP, claiming that he will be tortured in jail. Now that he goes back to jail, he might be tortured by the jail officers, and that the BJP is attempting to demolish and finish off the Aam Aadmi Party. In fact, the Chief Minister of Delhi has also said and raised an alarm about his own health, saying that his health is deteriorating. He has dropped weight drastically, and he wants to get a couple of tests done because he's surprised at the way he's losing weight inside and outside prison. So he wants to know if there is any other problem or disease that he may have. These are the reasons he cited while asking for a bail extension, but we are awaiting for the court's order on that. जब मैं अभी जेल में था तो इन्होंने कई तरह से मुझे प्रताड़ित किया. इन्होंने मेरी दवाइयां रोक दी. मैं 20 साल से सीरियस डायबिटीज यानी शुगर का मरीज हूं. पिछले 10 साल से मुझे रोज इंसुलिन के इंजेक्शन लगते हैं. रोज मेरे पेट में 4 बार इंजेक्शन लगते हैं. जेल में इन्होंने कई दिन मेरे इंसुलिन के इंजेक्शन बंद कर दिए. मेरी शुगर 300 सवा 300 तक पहुंच गई. इतने दिन तक शुगर इतनी हाई रहे तो किडनी और लिवर खराब हो जाते हैं. पता नहीं ये लोग क्या चाहते थे, इन्होंने ऐसा क्यों किया. जेल में मैं 50 दिन था. इन 50 दिनों में मेरा 6 किलो वजन कम हो गया. जब मैं जेल गया तब मेरा वजन 70 किलो था, आज 64 किलो है. जेल से छूटने के बाद भी वजन नहीं बढ़ रहा. डॉक्टर कह रहे हैं कि यह शरीर में किसी बड़ी बीमारी का भी संकेत हो सकता है. कई टेस्ट करवाने की जरूरत है. मेरे यूरिन में भी कीटोन लेवल बहुत ज्यादा हो गया है. हम सुप्रीम कोर्ट का सम्मान करते हैं. आम आदमी पार्टी के कोई भी नेता, आम आदमी पार्टी के मुखिया अरविंद केजरीवाल जी जेल जाने से नहीं डरते हैं. तो जैसा सुप्रीम कोर्ट का आदेश था कि 21 दिन बाद उन्हें सरेंडर करना है, वो अपनी स्वास्थ्य की स्थिति ठीक होते ना ठीक होते हुए भी, टेस्ट की ज़रूरत होते हुए भी वो सरेंडर कर रहे हैं और आज वो तिहाड़ जाएंगे. हम सब देखिए भगत सिंह के अनुयायी हैं. हम जेल जाने से नहीं डरते हैं. भारतीय जनता पार्टी की कितनी भी तानाशाही हो, हम उसके खिलाफ लड़ते रहेंगे. जो भ्रष्टाचार में जेल जा रहा हो, जो दवा और दारू दिल्ली के लोगों के ऊपर एक क्रूर मजाक बन गया है, ये चीफ मिनिस्टर जो भ्रष्टाचार के खिलाफ में आए थे, आज भ्रष्टाचार को महिमा मंडित करने की कोशिश कर रहे हैं. राजघाट जा रहे हैं, जैसे लग रहा है ये भगत सिंह हो गए. ये दुर्भाग्य है इस देश का, और मैं समझता हूं कि देश के लोगों को ऐसे लोगों को कभी सम्मान नहीं करना चाहिए. The question of his weight loss has been challenged by the Tihar wait list that they have submitted, that there's been no weight loss. So these are evidences that are all in public domain. So the court will take cognizance of it and take a view of he's been campaigning and he sounds fit. So these are things that are in public domain. So it is purely for the courts to decide
and it's the judicial wisdom that will be applied, and we will wait for the judgment, and till then he has to go to surrender Tihar. Let me cut across to Shushant, joining us live right from the AAP headquarters. Shushant, Aam Aadmi Party netas are all to meet Arvind Kejriwal before bidding him goodbye as he gets back to Tihar in a little while from now. Is it likely that Arvind Kejriwal will be addressing the media? Is he going to be holding a press conference? Give us clarity. आम आदमी पार्टी दफ्तर जो है वो पहुंचे हैं। मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पर फिलहाल मुख्यमंत्री का इंतजार किया जा रहा है। फिलहाल वो अपने दफ्तर के अंदर पहुंचे हैं, क्योंकि इससे पहले वो राजघाट जो है वो पहुंचे थे और उसके बाद हनुमान मंदिर पहुंचे, वहाँ पर हनुमान जी का आशीर्वाद लिया और उसके बाद आम आदमी पार्टी दफ्तर आए। यहाँ पर तैयारियां जो है वो की गई हैं। यहाँ से अब से थोड़ी देर बाद मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जो है वो तमाम यहाँ पर जो मौजूदा कार्यकर्ता हैं उनको संबोधित करेंगे, उनको बताएंगे कि आगे किस तरीके से आगे का जो पूरा काम है आम आदमी पार्टी की तरफ से सरकार है वो चलनी है, किस तरीके से उनको जेल में डाला गया, उन तमाम बातों को जो है वो आज सबके सामने जो है वो फिर से एक बार रखेंगे और उसके बाद यहाँ से तिहाड़ जेल जो है वो फिलहाल अपने आपको सरेंडर करने के लिए जाएंगे। लेकिन मैं तस्वीरें आपको दिखा दूं कि किस तरीके से आम आदमी पार्टी दफ्तर के अंदर इस वक्त जो है वो हलचलें जो है वो लगातार बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, क्योंकि फिलहाल आगे की रो में तमाम जो विधायक है वो नजर आ रहे हैं। उसके बाद मंच पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर तमाम जो विधायक है, कैबिनेट मिनिस्टर है, राज्यसभा सांसद है वो भी है। इससे पहले मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जब घर से बाहर निकले थे तो वो अपनी पत्नी और अपने बच्चों के साथ और पार्टी के तमाम जो कैबिनेट मिनिस्टर है उनके साथ थे। फिलहाल मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जो है वो अपने दफ्तर जो है वो पहुंच चुके हैं और अब से थोड़ी देर बाद वो यहाँ पर बाहर आएंगे और जहाँ पर तमाम जो लोग हैं उन तमाम कार्यकर्ताओं को, पार्टी वर्कर्स को जो है वो यहाँ पर फिलहाल संबोधित करेंगे। पूरा आबाकारी का जो पूरा एक्साइज का जो पूरा मामला है उसमें 21 दिन की अंतरिम जमानत पर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट से अंतरिम जमानत मिली थी। उसके बाद उन्होंने चुनाव प्रचार किया था दिल्ली नहीं बल्कि पंजाब, उसके साथ साथ हरियाणा, कुरुक्षेत्र, इन तमाम हिस्सों के अंदर उन्होंने कैंपेनिंग जो है वो की गई थी। और उसके बाद उनकी तरफ से ये भी कोर्ट में दलील दी गई कि वो 7 दिन की अंतरिम जमानत को एक्सटेंड कराना चाहते, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने फिलहाल उसको आगे एक्सटेंड नहीं किया। लेकिन राउस रेवेन्यू कोर्ट का उनको रुख जो है वो करना पड़ा, उस पर 5 तारीख को फैसला आना है। लेकिन उससे पहले आज मुख्यमंत्री को संडे यानी रविवार का दिन है और 5 बजे के आसपास वो यहाँ पर अपने आप को सरेंडर करने जो है वो फिलहाल तैयार जी। सुशांत, हम देख रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल इज बेसिकली बैक टू द आम आदमी पार्टी ऑफिस।